Hello children, welcome to your maths video class. Children, I hope you all are well, you all are fit and safe in your homes and your studies are going well. Children, your online classes have started, your video classes have started. If you are not attending your online class, please attend your online class. And do watch videos regularly because all the exercises are solved in your video classes. Children, you know that in my previous video, I was doing this part, chapter number 1, 3-digit numbers. Write the numbers in order from 201 to 300. This I have started in the previous video. Children, we are doing 3-digit numbers. Numbers from 201 to 300, all the numbers that come between 201 to 300, all these numbers are 3-digit number. I told you how to read the numbers, 3-digit numbers, as per their place value. This I have already explained you. When there are 3-digit numbers, we read them as according to the places on which the numbers are. Places matlab ones, tens, hundred. So we read the numbers according to the places on which numbers are. We assigned the value to the number as per their place. अगर 100 के प्लेस पर जो नंबर है उसके साथ हम 100 बोलते हैं. 100 की प्लेस पर अगर 1 है तो 100 हो जाएगा. 100 की प्लेस पर अगर 2 है तो 200 हो जाएगा. 100 की प्लेस पर अगर 3 लिखा है मतलब वो 300 है. सिमिलरली टेंस की प्लेस पर अगर 2 है तो 20 हो जाएगा. 3 है तो 30, 4, 40, 5 है तो 50, 6 है तो 60, 7 है तो 70, 8 है तो 80 और 9 है तो 90. ये टेंस की प्लेस का हुआ. वंस की प्लेस पर नंबर एज इट इज 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. दिस इज हाउ वी असाइन वैल्यू टू द नंबर्स एंड वी रीड अकॉर्डिंगली. ऐसे ही फिर हम उसको पढ़ते भी हैं. ठीक है, ये हमने स्टार्ट कर दिया था करना 201, 202, 203. ये हमने लिखा था टिल 240. सो इन टुडेस वीडियो आई विल बी कंप्लीटिंग दिस ग्रिड. ये जो है हमारा 201 से 300 तक, इसको हम पहले कंप्लीट करेंगे. लेट्स स्टार्ट दिस फर्स्ट एंड लेट्स फिनिश दिस फर्स्ट. चिल्ड्रन, 240 तक हम कर चुके हैं इसलिए मैंने इसको रेड से मार्क किया है बिकॉज दिस वी हैव ऑलरेडी डन. नाउ वी विल बी डूइंग we'll be doing from 241. 241 is read as 241. इसको हम 241 पढ़ते हैं. क्यों पढ़ते हैं अभी मैंने आपको बताया. 200 की प्लेस पे है इसलिए इसको 200 बोलेंगे. 4 is at tens place so we'll say it 40 and then 1. 241. इसके बाद आता है 242 and it is 242. 243 is 243. 244 is 244. 245 is 245. 246 is 246. 247 is 247. 248 is 248. 249 is 249. And after 9, as I have told you, आप यहाँ देख रहे हैं, मैं हर बार इसको explain कर रही हूँ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 के बाद क्या आता है? 10. तो हमने लिखा है 2, 4, 9 और 9 के बाद आता है 10. 10 is a 2-digit number. 2-digit number में this is ones and this is tens. ओके, तो वंस क्या है हमारा? जीरो है. तो वी विल राइट जीरो. टेंस क्या है हमारा? वन है ना, वन. और एक और टेंस है हमारे पास फोर. तो फोर और ये एक और वन टेंस कितना हो गया? फाइव हो गया टेंस. तो हम फाइव लिखेंगे. हंड्रेड हमारे पास सिर्फ टू है, दूसरा कहीं हंड्रेड नहीं है. तो वी विल राइट हियर टू. सो दिस बिकम्स 250. दिस इज हाउ वी गेट 250. देन कम्स 251 and we read this 251. Then we have 252, that is 252, which is already written.
253. 254 is 254. 255 is 255. 256, 256. 257 is 257. 258 is 258. 259 is 259. Again, we reach till number 9 and then same rule will be applicable. 9 ke baad kya aata hai? 10 आता है. 10 में एक 1s है और एक 10s है. तो 1s क्या है? 0 है. 10s क्या है? 1 है. पहले से हमारे पास कौन सा 10s है? 5 है. 5 10s में एक 10s और मिला देंगे तो हो जाएगा 6 10s. 100 तुम्हारे पास सिर्फ एक ही है ये वाला, तो लिख देंगे ये. This becomes 260. Now it is 260. Now coming to 261. 262 is 262. 263 is 263. 264 is 264. 265 is 265. 266 is 266. Now children, जब भी ऐसा double या triple number आता है तो मैं आपको एक बार explain जरूर करती हूँ. यहाँ पे you can see double six है, दो बार six है. It is a three digit number, है ना? 1, 2, 3, which has six number repeated. इसमें six number दो बार use हुआ है. पर देखने में ये दोनों six same है, लेकिन दोनों की value अलग अलग है. पढ़ने में ये दोनों अलग अलग है. क्यों? क्योंकि six tens की place पर है, तो ये वाला six सिर्फ six नहीं है, 60 है. और ये six है, तो 266. 267 is 267. 268 is 268. 269 is 269. And 270. How this 270 came? That again, this rule is applicable. है ना? 270 है. और कैसे आया ये? जब हमारे पास 269 होता है, 9 के बाद आता है क्या? 10. 10 में क्या होता है? This is 1, this is 10s. ये वाला 1 10s है, ये 0 1s है. तो 1s की place पर 0, 10s की place पर 1. 10s की place पर 1 है और उसके साथ ये 6 है, ठीक है? 6 plus 1 कितना हो जाता है? 7. और फिर 2. तो हो गया 270. This is how we get 270, ठीक है? इसी तरह हमको 270 मिलता है. So let's move further. अभी 270 है. 270 के बाद क्या आएगा? 0 के बाद क्या आता है? 0 के बाद 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. अगर हम जो फर्स्ट 10 में नंबर्स की बात करते हैं तो अब आएगा 271 एंड इसको हम पढ़ेंगे 271 एज पर द प्लेस. 200 72 1 272 273 is 272 274 is 274 275 276 is 276 277. This is 277. Here you can see double 7. 2 7 hai, but both value alag is. This 7 is 10s, which means 70, and this 7 is 1s, which means 7. So 277. Then 278 is 278. 279 is 279. Now again coming to this 79 के बाद कौन सा नंबर आएगा? See, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and after 9 comes 10. So this 10 is 1s, this 10 is 10s, this 1 is 10s. Okay, हमारा नंबर क्या है?
2, 7, 9। तो 9 के बाद क्या आता है? 10 आता है, तो वो ये 10 हो गया। लेकिन ये 10 टू डिजिट नंबर है, तो इस टू डिजिट में ये 1s है, तो 1s को 1s की जगह पर लिखेंगे। ये क्या है? 10s है, तो 10s को हम 10s की जगह पर लिखेंगे। पर हमारे पास 10s की जगह पर पहले से ही 7 है, तो उसमें ये 1 मिला देंगे तो कितना हो जाएगा? 8। और फिर ये 2, क्योंकि 100 तो हमारे पास सिर्फ यही है और तो कोई 100 है नहीं, तो हो गया हमारा 280। नंबर कम्स 280। नाउ 280 के बाद 281 282 283 284 285 286 287 288 288 Again, you can see number 8 is repeated. We have double 8s. But as I have told you, numbers may be repeated, but their values are different. Here we have 2 8s, but 1 8 is 10s, which is 80, and another 8 is 1s, which is 8. So we will read this number as 288. Okay? Then 289 is 289, and again we will have this rule. 9 ke baad aaya 10, theek hai, 10 aaya, aur 289 hai, to na ye 1s hai, ye 10s hai. Hamare 1s ki place par ab kya ho gaya? 0 ho gaya, kyunki 9 ke baad hi aaya 10 hai. Ab ye hamara kya hai? 10s hai, jo is 10s mein add ho jayega. 8 ke baad aa gaya 9, 8 plus 1 is 9 and 2. So 290. This is 290. Now next is 291. You can see already written 292 is 292. 293 is 293. 294 is 294. 295 is 295. 296 is 296. 297 is 297. 298 is 298. 299 is 299. अब ये 300 कैसे आया? 299. अगेन 9 के बाद क्या आता है? 10 आता है. हमने ये 10 ले लिया, ठीक है. वंस ये हो गया वंस, और ये हो गया टेंस. ये वंस है, वंस की जगह पे हमारा क्या है? 0, तो हमने 0 लिख दिया. टेंस में क्या है हमारे पास? 1 है, तो 9 में एक और 1 मिला देंगे तो कितना हो जाएगा? अगेन वी गेट 10. फिर से 10 मिल गया ना. अब दोबारा जो 10 मिला, ये 0 ये हमने यहाँ डाला, और ये 100 के साथ आता है, ठीक है. यहाँ वाला, अब ये इसमें भी तो 10 आया ना, 9 के बाद 10 आया, तो ये 10s हो गया, ये 100s है, क्योंकि ये 9 क्या है? 10s है. ये वाला 9 10s है, तो इसमें एक और 10 मिल गया, तो 9 ये यहाँ पे 0 हो गया, और ये 1 इसमें ऐड हो गया, तो 2 प्लस 1 3 एंड वी गेट 300. इस तरह से हमारा ये 300 तक का काउंटिंग कंप्लीट हो गया, ठीक है. This you have to do in the book, page number 18, and this question is this grid is given on page number 18. This you have to do in the book. Now the next question is, write the following numbers in figures. Again, as we have done in 101 and to 200, it is on the same format. Same उसी format पे है, बस numbers अलग हैं. तो इसको पहले मैं erase कर देती हूँ. Yeah,
Now the question is, write the following numbers and figures. Let me write the question first. Write the following numbers in figure. Write the following number in figure. Children, this I have explained you. Writing numbers in figure क्या होता है ये मैं आपको बता चुकी हूँ. Writing number in figures मतलब numbers में लिखना, उसको digits में लिखना. Figure का मतलब होता है digits के form में लिखना. और किसको लिखना? Following numbers मतलब वो जो जैसे मैंने आपको बताया कि मैथ्स में जब हम स्पेलिंग लिखते हैं किसी नंबर की तो उसे हम नंबर नेम्स बोलते हैं. तो नंबर नेम्स को डिजिट के फॉर्म में लिखना, दैट इज कॉल्ड फिगर. उसको बोलते हैं राइटिंग इन फिगर. राइटिंग इन वर्ड्स, राइटिंग इन फिगर. आप अपने घर में अगर आप देखेंगे, अगर आपके पेरेंट्स जो हैं अगर चेक लिखते हैं, जो चेक बुक होती है ना उसमें होता है राइट अमाउंट इन फिगर्स, राइट अमाउंट इन वर्ड्स. वर्ड्स में लिखना मतलब स्पेलिंग लिखना. जब ऐसा लिखा हो ना राइट अमाउंट इन वर्ड्स, इसका मतलब स्पेलिंग लिखनी है. राइट अमाउंट इन फिगर, इसका मतलब नंबर्स में लिखना है, उसको डिजिट्स में लिखना है. ठीक है, तो जब वर्ड्स में लिखना है तो उसके लिए वर्ड्स लिखा होगा या नंबर नेम्स लिखा होगा. और अगर नंबर की फॉर्म में डिजिट्स में लिखना को कहा जाएगा तो उसके लिए फिगर लिखा होगा. राइट द अमाउंट या राइट द नंबर इन फिगर्स. ठीक है, फिगर्स का मतलब होता है डिजिट के फॉर्म में. अब यहाँ पर कुछ स्पेलिंग्स दी होंगी, उन स्पेलिंग्स को ही आपको करना है. एज वी हैव डन, जैसा हम पहले कर चुके हैं जब हम काउंटिंग फ्रॉम 101 to 200 कर रहे थे, वैसे ही करना है. तो आई विल राइट द स्पेलिंग फर्स्ट. ओके, टू. अभी आप खुद से पहले पढ़ के देखिए क्या लिखा है. आई विल नॉट रीड, जस्ट ट्राई टू रीड. TWO2HUNDRED 100 SEVENTY 70 SIX 6. क्या है ये? 276. आपने पढ़ने की कोशिश की, इसको की होगी ना. हाँ, और आ भी रहा होगा. तो अब आपको इसे फिगर में लिखना है. मैंने आपको एक ट्रिक बताया था, तरीका बताया था कैसे आप कर लोगे. पहले आप 100 का जो प्लेस है वो लिख लो. आप इस तरह से लिख लोगे तो आप अच्छे से कर पाओगे. अभी पहले देखना है कि 100 कितना है. 100 कितना है? 2 है. 200 लिखा है मतलब 100 के नीचे हमें 2 लिखना है. 200 मतलब 100 के नीचे 2. 2 क्या है? 100 है. 200 है. 70, टी मतलब टेंस. कितना टेंस है? 70. तो टेंस के नीचे हमें 7 लिखना है, 70 है. और वंस कितना है? 6 है. हो गया 276 हमारा फिगर में हो गया. ठीक है, इस तरह से आप इसको कर सकते हो. पहले चेक करो 100 टेंस और वंस. एच मतलब 100, टी मतलब टेंस, ओ मतलब वंस. ये ज़रूरी नहीं है आपको लिखना, ये सिर्फ मैं आपको एक्सप्लेन करूँ. आप ऐसे भी करोगे तो गलत नहीं है. आप डायरेक्टली 276 भी लिख सकते हो. ठीक, नेक्स्ट है. अब इसे भी आप पढ़ने की कोशिश कीजिए. HUNDRED 100 FOUR क्या है? 204. अब आप देखिए कि 100 कितना है. 100 कितना है? 2 है ना, 200 है. तो आप 2 को 100 पे लिखिए. टेंस यहाँ पे कुछ है? 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 ऐसा कुछ है? नो. तो जब कुछ नहीं होता है, जब टेंस की प्लेस पे कुछ नहीं होता है या वंस की प्लेस पे कुछ नहीं होता है तो उसकी जगह पे हम लिखते हैं 0. वेरी गुड. तो हम टेंस की जगह पे लिखेंगे 0. वंस कितना है हमारा? 4. तो हम लिखेंगे यहाँ 4. अब ये हो गया हमारा 204. ठीक है, तो मैंने दोनों तरह से बता दिया. आप चाहे तो ऐसे भी लिख सकते हो, HTO लिखकर भी, या डायरेक्टली भी आप लिख सकते हो. ठीक है, नेक्स्ट हमारा क्या है? TWHUNDRED FIFTY
क्या नंबर लिखा है ये? अपने स्पेलिंग पढ़ पा रहे हो आप? TWO2HUNDRED 100 FIFTY 50 250। यहाँ पे 100 हमको पता है कितना है, 2। उसके बाद क्या है 50, टी वाला क्या है 5 के लिए यूज करते हैं। 5 क्या है, टेंस है, 5 टेंस को हम 50 बोलते हैं, तो 5 हमारा टेंस हो गया। अब कुछ यहाँ पे वन सेवन नंबर दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, तो उसकी जगह पे हम 0 लिख देंगे, हो गया 250। गॉट इट? चलिए नेक्स्ट कर लेते हैं। TWOHUNDRED 100 THIRTEEM चलिए 213। अब इसे कैसे लिखेंगे? टू जीरो फोर मैं इसके सामने लिख देती हूँ, 250। अब 200 हमें लिखना है 13। 100 कितना है, 2 है। अभी 13 है, 13 कैसे लिखते हैं? 10+3 13 होता है ना, 10+3 13 होता है, मतलब उसमें एक 10 होता है। जब हम 13 लिखते हैं तो 1 10 होता है और साथ में 3 होता है, तो 1 10 और 3। तो 10 कितना है हमारा, 1 है, और 1 कितना है, 3 है ना। 10+3 ही 13 होता है, तो कितने 10 है यहाँ पर, एक ही 10 है ना। 10+3 इज 13, तो 10 हमारे पास कितना है, 110 है, तो यहाँ 110 लिखा और 3, हो गया 213। ठीक है, 213। चलिए इसको रेज कर, फिर और है 2 TWO2HUNDRED 100 NINE 9। 100 कितना, इसको थोड़ा सा नीटली लिख लूँ मैं, ओके 100 कितना है, 200 है हमारा 2। टेंस कुछ है यहाँ पर, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, इसमें से कुछ भी नहीं है, तो जब टेंस नहीं है तो 0। वंस कितना है, 9, तो हम लिखेंगे यहाँ पर 9। और टोटल ये इसको कैसे पढ़ेंगे, 209 इज 209, क्योंकि टेंस कुछ भी नहीं है, तो 200, ये 200 हो गया, और 9 वंस है, टेंस पे कुछ भी नहीं है, तो इसको हम पढ़ेंगे 209। Now, THREE HUNDRED 300, 100 tens ones। अब यहाँ देखिए 100 कितना है, 3 है, tens कुछ भी नहीं है, ones कुछ भी नहीं है, हो गया हमारा 300, 300 makes 300। समझ में आ रहा है आपको? चलिए थोड़े से एग्जाम्पल और ले लेते हैं इसी तरह के। टू हंड्रेड सेवनटीन। तो 100 तो हमारे को पता है कितना है, एच टी ओ करते हैं, तो 100 कितना है, 2 है। ये है 17। 17 हम कैसे लिखते हैं, 17 कैसे बनता है, एक 10 लेते हैं, उसमें 7 को मिला देते हैं, तो बन जाता है 17। 10+7 17। तो 10 यहाँ पर हमें कितने 10 दिख रहे हैं, 1 10, एक ही 10 दिख रहा है ना आपको यहाँ पर, तो 10 हमारे पास एक है। वंस कितना है, 7 है, हो गया 1 7 17, 217। ठीक है,
299। 100 कितना है? 2 है। टेंस कितना है? 90। 90 मतलब 9 टेंस और फिर सिंगल 9 हो गया 299। 299 इज 299। 299। चलिए तो इसके साथ ही हमने ये जो है 201 से लेकर 300 तक के जो नंबर्स थे दिस वी हैव कंप्लीटेड। लेट्स डू अदर वन। नाउ वी विल कम टू विल डू नंबर्स 301 to 400। हमारा जो नेक्स्ट है पेज नंबर है आपका 19 और यहाँ पर है हमारा 301 से लेकर 400 तक। अभी तक हमने कितना किया था? हमने 100 से पहले हम कर चुके 101 से हमने 200 किया, 201 से 300 किया एंड नाउ वी आर गोइंग टू डू 301 to 400। अब आप देखेंगे कि जितने भी हम अभी नंबर्स कर रहे हैं सब में 3 डिजिट्स हैं, मतलब वी आर डूइंग 3 डिजिट नंबर्स। ये आपको क्लियर है ना कि हम 3 डिजिट नंबर्स करें, क्योंकि अब तक हमने जितने भी नंबर्स किए सब में 3 डिजिट्स थे, ठीक। और वो तीनों डिजिट को हम एक साथ पढ़ रहे हैं और एक साथ लिख रहे हैं। ऑल द नंबर्स आर रेड टुगेदर एंड रिटन टुगेदर। इसमें भी आपका लीव्स के थ्रू ही एक्सप्लेन किया हुआ है, बॉक्सेस जैसे आपको करना है। पहले मैच बॉक्स से समझाया था, जो ये 101 से लेके 200 था मैच बॉक्स और मैच स्टिक से समझाया था। यहाँ पर पॉट ऑफ लीव्स था और स्टिक ऑफ लीव्स था, उससे समझाया था। तो सेम यहाँ पर भी स्टिक ऑफ लीव्स से ही समझाया हुआ है। एज यू कैन सी पेज नंबर है आपका 1919, ठीक है, ये पेज पर दिया हुआ है। और ये जो एक्सरसाइज जो हमने इससे पहले की थी अभी राइटिंग द नंबर्स इन फिगर्स, दिस आल्सो यू हैव टू डू इन योर बुक ओनली, नो नीड टू डू दिस इन द नोटबुक। इसको आपको बुक में ही करना है, पेज नंबर 18 आपको बुक में ही करना है, इसको कॉपी में नहीं करना है, ठीक है। अब हम टॉपिक चेंज कर देते हैं, यहाँ पर इसको कॉपी में नहीं करेंगे ना, आपको बुक में ही करना है। जो जो एक्सरसाइज क्वेश्चन हम कॉपी में करेंगे मैं आपको बताती जाऊंगी। यहाँ पर है हमारा एन यू एम बी ई आर एस नंबर्स 301 to 400। अगेन यू कैन चेक 301 से लेकर 400 तक सारे ही डिजिट्स जो हैं वो क्या होंगे 3 डिजिट नंबर्स होंगे। और यहाँ भी सेम एक्सप्लेनेशन है हमारे, हमको वैसे ही समझना है। अगर आप जो स्टिक्स देखोगे, मैं यहाँ थोड़ा बड़ा ड्रॉ कर दे रही हूँ, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन, 10 लीव्स है। मतलब एक स्टिक में जब 10s दिखाना है, ये मैं रफली ड्रॉ करके आपको बता रही हूँ। 10s का जो कॉन्सेप्ट है वो स्टिक्स ड्रॉ कर करके, जैसे इसमें 10 है तो ये 10, यहाँ 10 है तो 10, और जिसमें लीव्स 10 से कम होगा वो 1s माना जाएगा। जैसे यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 एंड 7। अब यहाँ पे 10 लीव्स नहीं है, मतलब 7 है, तो ये 1s होगा, और जिसमें भी 10 लीव है वो 10s माना जाएगा। इस तरह से है। और जहाँ पे पॉट बनाया हुआ है, एक पॉट है उसमें बहुत सारे इस तरह से बहुत सारे मतलब 10 है, 10 स्टिक्स है और सब में 10 लीव्स है, ठीक है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, सब में इस तरह से 10 लीव्स है, तो 10 स्टिक्स विथ 10 लीव्स, तो ये हो जाएगा हमारा 100। इस तरह से एक्सप्लेन किया हुआ है 100, जहाँ पर 10s शो करना है वहाँ पर एक स्टिक में 10 लीव्स है, जहाँ पे 100 शो करना है वहाँ पे एक पॉट में 10 स्टिक्स है और हर स्टिक में 10 लीव्स है, और जहाँ पे 1s शो करना है वहाँ पर 10 से
कम लीव्स हैं, और इस तरह का एक्सप्लेनेशन आपके बुक में ये दिया हुआ है। ठीक है, तो अब क्योंकि मैं ये स्टिक्स सारे ड्रॉ नहीं कर सकती, इसलिए मैंने आपको पहले ये समझा दिया है कि मैं 100, 10, 10 और सिंगल नंबर्स लिखूंगी, जिससे मतलब आपको कंफ्यूजन ना हो। जहां भी टेंस बताना होगा आई विल राइट 10, जहां वंस बताना होगा आई विल राइट द नंबर, एंड फॉर 100 आई विल राइट 100। मतलब आप समझ जाना, जहां भी पॉट बना है और उसमें स्टिक्स बनी है, 10 स्टिक्स हैं, ईच स्टिक हैज 10 लीव्स, तो 10 टेंस 100 ये हो जाएगा। जहां 10s है वहां पर एक स्टिक में 10 लीव्स शो की गई है बुक में। जहाँ 10 से कम है, 1s है, वहाँ पर उतनी लीव्स डाल दी गई हैं स्टिक में। तो इंस्टेड ऑफ ड्रॉइंग सो मेनी लीव्स एंड स्टिक्स आई विल राइट द नंबर एज आई हैव डन अर्लियर, ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो। ये मैं बार बार आपको, हर बार जब हम ये शुरू कर रहे हैं तो मैं आपको एक्सप्लेन कर दे रही हूँ। ठीक है, और ये हम करेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, इसको स्टार्ट कर लेंगे, इसको कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि ये एक नया काउंटिंग शुरू हो रहा है 301 से 400, तो हम इसको करेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इसको तब तक आप कंप्लीट कर लीजिएगा। ओके, थैंक यू।